हेलो दोस्तों, मैं तपन घड़ाई। आप मुझे अभी अन अकेडमी में फॉलो कर सकते हो। वहाँ पे मैं आप लोगों के लिए प्रिपरेशन गवर्नमेंट जॉब का रिलेटेड प्रिपरेशन प्रोसेस बताता हूँ। लाइक रेलवे, इसरो, डीआरडीओ, हाल, वेल, सेल, कई सारा गवर्नमेंट जॉब रिलेटेड मैं वहाँ पे प्रिपरेशन प्रोसेस बताता हूँ। ज़रूर आप मुझे वहाँ पे फॉलो कर लीजिए। फॉलो करने के लिए आप जस्ट अन अकेडमी एक लर्निंग ऐप आता है, आप प्ले स्टोर में डाउनलोड कर सकते हो अन अकेडमी। या अन अकेडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करने के बाद उसको खोलिए, वहाँ पे सर्च कीजिए आप तपन घड़ई करके, यहाँ पे सर्च कर सकते हो। सर्च करने के बाद एजुकेटर को सिलेक्ट कीजिए। एजुकेटर को सिलेक्ट करने के बाद आप मुझे वहाँ पे फॉलो कर सकते हो। फॉलो करने के बाद सारे मेरा जो अपडेट वीडियो आता है वहाँ पे देख सकते हो दोस्तों। वहाँ पे मैं आपके लिए प्रिपरेशन प्रोसेस बताता हूँ, तो ज़रूर आप मुझे फॉलो कर लीजिए। फॉलो करने के बाद आप मुझे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया हूँ, अगर वहाँ से भी आप वेबसाइट के जरिए में फॉलो करना चाहते हो तो वहाँ पे भी कर सकते हो। हेलो दोस्तों, मैं तपन कुमार आपको बहुत बहुत स्वागत करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल हेल्पिंग तपन को। दोस्तों आज एक और खुशखबरी आ रहा है, यहाँ पे अपडेट न्यूज आ रहा है कि आपको अभी जो रेलवे का 1 लाख वैकेंसी चल रहा है, करीब आपको 1 लाख वैकेंसी निकल के आ चुका है। तो आप अगर अभी रेलवे का जॉब पाना चाहते हो तो इसको भी ट्राई कीजिए। ये जो वैकेंसी ख़त्म होने के बाद दोस्तों और एक अपडेट निकल के आ रहा है, फिर और एक लाख वैकेंसी निकल के आएगा आप लोगों के लिए। तो कौन सा पोस्ट के लिए आएगा, यहाँ पे टीसी जो नॉन टेक्निकल टीसी, जेई, जूनियर इंजीनियर, सीनियर सेक्शन इंजीनियर और स्टेशन मास्टर, ये सारे दोस्तों वैकेंसी निकल के आ रहा है। दोस्तों अगर आप रेलवे का वैकेंसी लेना चाहते हो, एक जॉब लेना चाहते हो तो इस जॉब को भी ट्राई कीजिए। अगर इस बार नहीं हो रहा है तो जारी रखिए, आपकी जो प्रिपरेशन प्रोसेस जारी रखिए दोस्तों। यहाँ पे और भी वैकेंसी निकलने वाला है, रेलवे से बहुत ही बड़ा वैकेंसी निकलने वाला है। जिन लोगों के पास ग्रेजुएशन क्वालिफिकेशन है, जिन लोगों के पास नॉन टेक्निकल +3 जैसे कि क्वालिफिकेशन, 12th क्वालिफिकेशन है, इन लोगों के लिए बहुत बड़ा खुशखबरी आ रहा है। शुरू करता हूँ क्या अपडेट न्यूज़ है। तो दोस्तों शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट करूंगा, आप अगर रेलवे का एक पोस्ट लेना चाहते हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिए। मैं यहाँ पे रेलवे का फल अपडेट देता हूँ। और दोस्तों यहाँ पे कई सारा गवर्नमेंट जॉब रिलेटेड, यहाँ पे इसरो, डीआरडीओ, कई सारा हाल, वेल, ओएनजीसी, एनटीपीसी, कितना सारा जॉब्स है जिसका रिगार्डिंग मैं आपको इन्फॉर्मेशन देता हूँ कैसे आपको एक जॉब क्रैक करना है। तो चलिए दोस्तों हम देख लेते हैं आज की जो अपडेट न्यूज़ वो कहाँ से आ रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो नव भारत टाइम एक न्यूज़पेपर है, जहाँ पे एक गोरखपुर में प्रेस मीट हुआ था, जहाँ पे आपको रेलवे का जो रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड अश्विनी लोहानी वहाँ पे प्रेस मीटिंग विथ प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के साथ यहाँ पे प्रेस मीटिंग हुआ था। वहाँ पे बोला गया है कि 1 लाख वैकेंसी निकलने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे क्या लिखा हुआ है मैं आपको पूरा डिटेल्स में बताने वाला हूं। पहले तो आप डेट देख लीजिए। यहाँ पे जून 1 को यहाँ पे जो अपडेट हुआ है, जून 1 को ये न्यूज़ निकल के आया था। तो यहाँ पे देख सकते हो रिक्रूटमेंट ऑफ 1 लाख एम्प्लॉय इन रेलवे सून, अश्विनी लोहानी जो है कौन है, रेलवे रिक्रूटमेंट RRV रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड का प्रेसिडेंट है। यहाँ पे अश्विनी लोहानी आप लोगों के लिए ये वादा किया है कि और भी निकलने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो इंडियन रेलवे बोर्ड President Ashwini Lohani from the general public meeting PM Narendra Modi hope related to railway given the original motto of doing railway duty and honest of railway employee and officers। यहाँ पे दोस्तों मैं स्पेशली यहाँ पे बोलता हूँ आप लोगों के लिए क्या लिखा हुआ है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो एक बढ़िया लिखा हुआ है, ऑन द टूर ऑफ गोरखपुर ऑन फ्राइडे में जो गोरखपुर का टूर था, लोहानी मतलब आपकी जो प्रेसिडेंट है लोहानी सेड 1 लाख ऑफ न्यू रिक्रूटमेंट विल बी रिमूव्ड सून टू मीट द शॉर्टेज ऑफ स्टाफ ऑफ इन रेलवे। दिस विल बी स्टे बाय चेयरमैन ऑफ रेलवे बोर्ड। तो चेयरमैन का जो रेलवे बोर्ड उसके द्वारा ये स्टे किया गया है इन द रिव्यूइंग ऑफ मीटिंग विद द अदर ऑफिसर्स नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे के अदर ऑफिसर के द्वारा
द्वारा उनके मीटिंग जो था, जो जनरल मैनेजर राजीव अग्रवाल नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे का जो जनरल मैनेजर है, उनके साथ अश्विनी लोहानी डिस्कशन किया है कि वहाँ पे 1 लाख वैकेंसी और भी निकलने वाला है, जो आपको देख सकते हो, न्यू रिक्रूटमेंट रिमूव्ड सून। तो आपको ये जो प्रोसेस शुरू हो जाएगा, ये जो प्रोसेस खत्म हो जाएगा, जो 1 लाख का अभी वैकेंसी है, उसके बाद आपको और 1 लाख निकलेगा टीसी नॉन टेक्निकल, जैसे कि टीसी, गुड्स गार्ड और यहाँ पे स्टेशन मास्टर, एसएससी सीनियर सेक्शन इंजीनियर, एसएसई और जूनियर इंजीनियर, ये सारे वैकेंसी निकलने वाला है। इंजीनियरिंग सेक्टर में वैकेंसी निकलने वाला है। यहाँ पे और भी सारा लिखा हुआ है दोस्तों। रेलवे रिक्रूटमेंट, रेलवे बोर्ड प्रेसिडेंट लोहानी गिवन द डिटेल्स इंफॉर्मेशन अबाउट द फ्यूचरिंग अचीवमेंट ऑफ फ्यूचर प्लान नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे ड्यूरिंग द रिव्यूइंग मीटिंग। दोस्तों ये सारा कहा गया है। अगर आपको पढ़ना विश्वास नहीं हो रहा है, भरोसा नहीं हो रहा है, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, वो आर्टिकल जाके आप पढ़ सकते हो। अगर आपको रेलवे का एक जॉब लेना है तो अभी से तैयारी में लग जाइए दोस्तों, और भी वैकेंसी निकलने वाला है। ऐसा नहीं है कि एक वैकेंसी जो निकला है इसमें होना चाहिए, नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, अगले वैकेंसी में जब आएगा आप लोगों के लिए भी वो अपॉर्चुनिटी मिल जाएगा। आपको सारे मतलब गवर्नमेंट जॉब का एक रेलवे से एक जॉब मिल जाएगा दोस्तों। तो भरोसा रखिए और थोड़ा पेशेंस रखिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करके रखिए, ताकि हमारे रेलवे का पल पल अपडेट आपके पास पहुंच सके। तो ये था छोटा सा इन्फॉर्मेशन दोस्तों। वीडियो अगर अच्छा लगा प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करके रखिए। धन्यवाद दोस्तों, बाय बाय, मिलते हैं अगले वीडियो, तब तक जय हिंद।